क्या आप अपने घर के लिए एक बेहतरीन और रिलायबल वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हैं? कपड़े धोने का डेली टास्क अक्सर बहुत टाइम कंज्यूमिंग और थका देने वाला होता है। मीकाशी 9.5 kg सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन आपके इसी वॉशिंग एक्सपीरियंस को एकदम आसान, फास्ट और एफर्टलेस बना देगी। इसका शानदार मॉडर्न डिजाइन, प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी और एडवांस टेक्नोलॉजी आपकी डेली लाइफ में बहुत जबरदस्त कन्वीनियंस ऐड करते हैं। ये होम अप्लायंस आपकी मेहनत, पानी और टाइम तीनों बचाता है, जिससे आप अपनी फैमिली के साथ ज्यादा क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। हाई कैपेसिटी लोड एंड स्टील ड्रम ड्यूरेबिलिटी। ये वॉशिंग मशीन 9.5 kg की बड़ी वॉशिंग कैपेसिटी के साथ आती है, जो 3 से 4 मेंबर्स की फैमिली की रोजाना की जरूरतों के लिए एकदम परफेक्ट और आइडियल है। आप सर्दियों के भारी कपड़े भी आसानी से वॉश कर सकते हैं। इसके अंदर एक बेहद मजबूत स्टील टैंक ड्रायर और बेहतरीन क्वालिटी का डायमंड ड्रम दिया गया है। ये शानदार कॉम्बिनेशन न सिर्फ आपके कपड़ों को अच्छी तरह से ड्राई और क्लीन करता है, बल्कि डेलिकेट फैब्रिक की पूरी सेफ्टी और मशीन की लंबी लाइफ भी हमेशा इंश्योर करता है। पावरफुल वॉश टेक्नोलॉजी एंड कंप्लीट प्रोटेक्शन। कपड़ों की डीप क्लीनिंग और हाइजीन के लिए इसमें एक पावरफुल पल्सेटर और बेहतरीन एक्वा जेट टेक्नोलॉजी मौजूद है, जो सबसे जिद्दी दागों को भी बेहद आसानी से रिमूव कर देती है। साथ ही इसका डबल लिंट फिल्टर कपड़ों से सारा लिंट निकालकर उन्हें एकदम फ्रेश और क्लीन रखता है। बाहर की तरफ इसकी सॉलिड एंटी रस्ट बॉडी, प्रीमियम टॉफिन ग्लास लिड और स्मार्ट रैट प्रोटेक्शन इसे हर तरह के डैमेज से पूरी तरह सेफ रखते हैं। 4 स्ट्रॉन्ग कैस्टर व्हील्स की वजह से इस मशीन की मोबिलिटी काफी आसान हो जाती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।